दोस्तों मैं आज हाज़िर हूँ एक न्यू वीडियो के साथ। जैसा कि आप देख रहे हैं माजिद टीवी किड्स टॉयज़ और मैं आपका अपना होस्ट मोहम्मद माजिद। दोस्तों मैं आज आपके बच्चों के लिए एक टॉय लेके आया हूँ जिसका नाम है मिनी अप्लायंसेस। ये आजकल बड़े पॉपुलर टॉयज़ हैं क्योंकि अक्सर बच्चे आजकल ज़रा माशाल्लाह पढ़ते लिखते ज़्यादा जा रहे हैं छोटी एज में, क्योंकि कंपटीशन बहुत है। तो इसीलिए बच्चे ऐसे टॉयज़ बहुत मांगते हैं कि जी हमारा टॉयज़ में ड्रेसिंग टेबल भी हो, कैमरा भी हो और हेयर ड्रायर भी हो। इससे बच्चे बहुत एक्टिविटीज़ गेम्स खेलते हैं घर में बच्चों के साथ मिलके। तो आज हम इसकी करेंगे अनबॉक्सिंग। अगर आपने इसको बाय करना है तो विज़िट कीजिएगा सुपर टॉयज़ हब शॉप एड्रेस नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। तो आइए गाइस वीडियो स्टार्ट करते हैं। गाइस सबसे पहले हम ड्रेसिंग टेबल को बाहर निकाल के रखते हैं। ये देखें इसका मटेरियल बहुत अच्छा बना हुआ है। ठीक है, आप इसको बाय करना चाहते हैं तो विज़िट कीजिएगा सुपर टॉयज़। अब ये बटन लगे हुए हैं, आई थिंक इसके अंदर म्यूज़िक वगैरह है। अभी सेल डाल के इसका म्यूज़िक भी चेक करेंगे। इसके साथ हमें देखते हैं और क्या मिलता है। ये हमें एक इसके साथ कैमरा मिलता है। इसका भी मटीरियल बहुत अच्छा है। देखिए इसके अंदर भी लाइट्स वगैरह लगी हुई हैं, स्पीकर वगैरह लगा हुआ है, तो इसके अंदर भी लाजमी म्यूज़िक होगा। इसके बाद देखते हैं ये हमें इसके साथ हमें देखते हैं ये प्यारा सा हेयर ड्रेसर है। ये देखें इसके अंदर भी पंखा वगैरह लगा हुआ है। अभी इसको चला के भी हम इसकी हवा वगैरह चेक करेंगे। ठीक है, इसको भी रख देते हैं साइड पे और सबसे एंड पे देखते हैं ये हमें क्या मिलता है। सबसे एंड पे हमें मिलती है ये देखिए एक प्यारी सी डोल है। इसका मटेरियल बहुत अच्छा है। कितने अच्छे इसने कपड़े पहने हुए हैं, आप इसको क्लोजली देख सकते हैं। गाइस इसमें सेल डाल दिया। आइए इसको ऑन करते हैं। ये देख सकते हैं इसके अंदर लाइट वगैरह कितनी है। मटेरियल इसका बहुत अच्छा बना हुआ है। देखें बच्चे के लिए बड़े लर्निंग टॉयज़ है। अगर आपने ऐसे टॉयज़ बाय करने हैं तो विज़िट कीजिएगा सुपर टॉयज़ हब शॉप एड्रेस डिस्क्रिप्शन में। तो आइए अब चलते हैं ड्रेसर की तरफ। ठीक है, इसमें से सेल निकाल लेते हैं बाहर। यही सेल डालेंगे हम उसके अंदर। ठीक है, ये अब ले लेते हैं ड्रेसर, इसके अंदर डालते हैं सेल। ये गाइस इसको कर लेते हैं अब हम ऑन। सेल डाल दिए। ये देखें इसके अंदर लाइट्स भी है और इसके अंदर बाकायदा हवा आ रही है। ये मैं आपको चेक करवा देता हूँ। ये देखें इसके कपड़े हिल रहे हैं। ये आप क्लियरली देख सकते हैं इसके अंदर से हवा आ रही है। ये प्रॉपर हेयर ड्रेस बना हुआ है बच्चों के लिए। ठीक है, तो ऐसे टॉयज़ आपको सिर्फ़ और सिर्फ मिलेंगे सुपर टॉयज़ हब से। ठीक है, ये देखें जी आज हमने इसका किया है रिव्यू। कैमरे के अंदर भी सेल डलते हैं, इसके अंदर भी लाइट्स वगैरह और वही सेम म्यूज़िक है जो इसके अंदर है। तो अगर आपको मेरी वीडियो
आई हो तो आप लाजमी लाइक कीजिएगा और कमेंट्स में बताइएगा कि आपको मेरी वीडियोस कैसी लगती हैं। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को नहीं किया सब्सक्राइब तो जल्दी से कर लीजिएगा सब्सक्राइब, क्योंकि मैं आपके लिए लेके आने वाला हूँ हज़ारों टॉयज़ की वीडियोस। थैंक यू गाइस, टेक केयर।